अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम बैक टू माय अनदर व्लॉग। जी जनाब, आजकल सीज़नल वायरस जो फैला हुआ है, नज़ला ज़ुकाम खांसी बुखार, इसके लिए मैं बहुत ही ज़बरदस्त सी रेमडी लेकर आई हूँ। जल्दी से नोट डाउन कर लें आप। ये हरी इलायची है मेरे पास 1 अदद, और 2 जो हैं वो सफ़ेद मिर्च है मेरे पास, और 3 अदद काली मिर्च है। इसके अलावा मैंने हल्दी ली है 1 पिंच के करीब, 2 अदद मुनक्का है मेरे पास, और 3 अदद है मेरे पास दालचीनी की स्टिक्स। ये मेरी नानी अम्मा के टोटके हैं, उनके बताए हुए नुस्खे हैं, और ये मैं 1 बाय 1 हर व्लॉग में मैं आपसे शेयर करूँगी। बहुत ही इफ़ेक्टिव है। हम यही चीज़ें यूज़ करते हैं, कावे वगैरह ही घर में, और अल्हम्दुलिल्लाह हमें बहुत ही ज़्यादा ये इससे फ़र्क पड़ जाता है। बाज़ार की दवाइयों से तो निजात मिल जाती है। और ये मैंने हरी इलायची, सफ़ेद मिर्च और काली मिर्च को क्रश कर लिया, कूट लिया इसको बहुत अच्छे तरीके से। और अब मैंने सारी चीज़ें जो हैं ये मैंने डाल दी हैं अपने पैन में। और जब ये पक के आधा रह जाएगा तो इसको आपने स्ट्रेन आउट कर लेना है, ठीक है। और ये जनाब टिप नंबर 2 है आपके सामने। मैंने अदरक का 1 पीस लिया है छिलके समेत, गुड़ लिया है मैंने, पत्ती ली है चाय की, और ये मैंने 2 अदद हरी इलायची ली है, उसके जो है वो दाने मैंने निकाल लिए हैं, ठीक है। ये आपने लाजमी यूज़ करने, अपने बच्चों को भी पिलाना है। घर के जो बताए हुए जो कावे होते हैं बनाए हुए, ये बहुत ही इफ़ेक्टिव होते हैं। बच्चों को ज़रूर पिलाया करें। आजकल मौसम इस तरह का है, गला मेरा भी बहुत ख़राब रहा है पिछले दिनों, अभी भी कुछ ख़राब है। तो ये देखिए मैंने सारी चीज़ें इसमें डाल ली हैं। अब ये मिक्स हो जाएगा, इसको अच्छे तरीके से आपने बॉयल करना है पानी के। ये पानी पक के बिल्कुल ये हाफ़ रह जाए, ठीक है। और आज जुम्मे का दिन है, अल्लाह ताला से दुआ है अल्लाह ताला सबको सेहत कामला अजला अता फ़रमाए। और अदरक तो वैसे भी हमें अपनी डेली रूटीन में जो चाय बनाते हैं उसमें यूज़ कर लेना चाहिए। ये देखें कितना अच्छा सा कलर निकल आया हुआ है बाकी चीज़ों का, और अब हमने पत्ती ऐड कर दी है, ठीक है। अब पत्ती को आपने पहले नहीं पकाना, इसको बस एंड पे ही डालना है। अब ये टाइम आ गया इसको स्ट्रेन आउट करने का। ये मैं इसको छान रही हूँ। बहुत ही ज़बरदस्त सा कलर निकल आया। और पीछे जो आपको कावे नज़र आ रहे हैं, वो मुनक्का का जो कावा जो बनाया था वो मैं शूट नहीं कर सकी, लाइट चली गई थी। और ये देखें जनाब, आपने ये इसको पीना है, अपने बच्चों को भी पिलाना है, और मुझे और मेरी फैमिली को अपनी दुआओं में याद रखना है। अल्लाह ताला सबको सेहत कामला अजला अता फ़रमाए। और ये देखिए कितना अच्छा कलर निकल आया है। आपने मुझे अपने कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना है कि आपको मेरा ये बनाया हुआ कहवा कैसा लगा है, और सब्सक्राइब भी कीजिएगा, ठीक है। अल्लाह हाफिज़।